subjected to so many taunts and women given to the taunts. Why? You shouldn't give in to. When you were giving your exam for your 10th standard, 12th standard, did these people who come and give you taunts write your exam for you? Or when you gave birth to your children, did these people who give you taunts right now were there for you through the childbirth? When you fall sick, do these people come and help you feed your medicines? No, right? I just want to say one message to all the ladies. Jo sherni hote na unko kharocho se dar nahi lagta. So, all the ladies out here, please accept one fact that your body is subjected to hormonal changes. Your body is subjected to changes every month, every week. And you're subjected to ups and downs through mental changes, through physical changes. So That's a very, very thin line between, you know, talking to yourself positively and then being completely delusional. Because I've seen some people who are like, oh yeah, I'm on top of the world, right? That's really not the truth. Yeah. So how do you, you know, tackle the situation where you don't see what's reality? Well, yeah, there is a difference between being positive in a healthy way and being delusionally or being positive in a most toxic way. You need to understand the thin line comes where your behavior starts affecting your loved one. If you're going to be delusional, if you're going to be a narcissist, or if you're going to be like, so positivity mere khoon mein hai, main positivity baatungi and all of that. And if you see your family members themselves or your friends themselves just moving away from you, you realize what is the point of doing all of this. And when you are talking about normal positivity, you will see changes in itself. But if you start being delusional, and you will see all your loved ones are just moving away from you. So that's the difference according to TMRT. सबसे पहले थैंक यू फॉर एवरीवन हु हैज़ बीन एन ऑडियंस. काफ़ी लोग लाइव भी जुड़े रहे ये प्रोग्राम के साथ और काफ़ी लोग ये मौसम में आए भी देखने के लिए. तो आई एज अ डॉक्टर मैं काफ़ी बार एज अ पेशेंट भी बनी हूँ. काफ़ी बार एज अ पेशेंट भी मैंने कुछ एक्सपीरियंसेस लिए हैं. सो इट वॉज वेरी नाइस टू शेयर दिस एक्सपीरियंस एंड आई फेल्ट लाइक अ लॉट ऑफ थिंग्स अ लॉट ऑफ टाइम्स पीपल वर सफरिंग एंड नो वन इज़ देयर टू टॉक अबाउट इट ओपनली. इसके लिए मुझे ये प्रोग्राम रखना था कि लोग इसके बारे में और बात कर सके. मेंटल हेल्थ आज का नया पैंडेमिक बन गया है जिसके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है. तो इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट कि लोग इसको पब्लिकली बोले हाँ या सोशल मीडिया पे डालें हाँ मुझे सोशल डिप्रेशन है. व्हाट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप पहले खुद एक्सेप्ट करें. वो लोग उसी में हार जाते कि मुझे कैसे हुआ डिप्रेशन, मुझे कैसे एंजाइटी हुआ, मैं कैसे सफ़र कर रहा हूँ. और बहुत लोग इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि लोग पहले खुद से बात करें, खुद को ही आइडेंटिफाई करें. तो डिप्रेशन और एन्जाइटी में इंसान समझ सकता है कि मैं सफ़र कर रहा हूँ. जो हम वो एक एक्सट्रीम साइड की बात करते हैं जहाँ इंसान को साइकोलॉजिकल इलनेसेस है बट दे आर नॉट एबल टू पिक अप, इट इज़ अनदर स्पेक्ट्रम ऑफ मेंटल इलनेसेस. बट इन डिप्रेशन एंड एन्जाइटी लोगों को ऐसे बोलना कि आप पागल हो, अरे तुम मेंटल हो, नहीं, ये करेक्ट वे नहीं है. आई फील वेरी प्राउड. आई ऑफ कोर्स सी हर एवरीवेयर एट होम, बट यू नो व्हेन यू सी योर लव्ड वंस डू व्हाट दे लव एंड यू नो अकॉम्प्लिश समथिंग लाइक दिस, यू नो शी इज ऑलवेज बीन पैशनेट अबाउट पब्लिक स्पीकिंग एंड देयर इज अ लॉट आई लर्न फ्रॉम हर. सो व्हेन यू नो यू सी समवन यू लव डू व्हाट दे लव, यू डू गेट इमोशनल. एंड आई रियलाइज्ड when she was out there talking that there are a few things about her that I do take for granted and that, you know, I should shed some light on myself at home. So honestly, it was a really nice and loving moment for me as well. Ji. जी, ये मेरा पहला फर्स्ट टॉक शो था. सो फॉर माय फादर टू बी देयर एंड सपोर्ट मी, ही इज़ ऑलवेज सपोर्टेड मी फ्रॉम माय चाइल्डहुड, ही एंड माय मदर. सो फॉर हिम टू बी देयर वाज लाइक एज इफ आई एम हैविंग दिस इनविजिबल स्ट्रेंथ ऑफ पिलर. सो इट फेल्ट वेरी नाइस. आप लोग सब जानते हो मैं बहुत स्ट्रांग हूँ और हर माँ ही होती है इतने सारे बच्चों की माँ. बट जब बच्चे अपने बच्चे जब कुछ अचीव करते हैं वो एक प्राउड मूवमेंट होता है जो आप इमोशनल हो जाते हो बच्चों को इतना अच्छा. और मैंने
मुझे खुद पे भी प्राउड होता है कि हमारे बच्चे ना सिर्फ एक डॉक्टर या प्रोफेशन से हैं बल्कि एक अच्छे ह्यूमन बीइंग भी हैं। और जैसा मेघना ने बोला कि मेंटल हेल्थ एक ऐसा इशू आज हमारे समाज में बन गया कि हर घर में कोई ना कोई डिप्रेशन एंजाइटी से गुजर रहा है, बट लोग इसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, इससे बात करने में झिझकते हैं। तो हम पूरे समाज को, पूरे फैमिली को, हम लोग को आगे आकर जो इस चीज़ से स्ट्रेस से गुजर रहे हैं, एंजाइटी से गुजर रहे हैं, उनका सपोर्ट बनना है, ना कि उनको पागल और ये सब बोलकर उनको इग्नोर करना है, बल्कि उनका ताकत बन के उनको इनसे निकालना है, ताकि हमारा सोसाइटी, हमारा देश एक बहुत ही अच्छा कर सकता है जब हम लोग सब हेल्दी हों मेंटली ऑल्सो।